ये देख सकते हैं आप, अभी यहाँ पे चल रही है कल आएंगे राफ्टिंग चल रही है यहाँ पे। कल आएंगे सारा यहाँ से देखते हैं, वो बहुत आगे तक जाते हैं वहाँ तक, दूसरी साइड है वहाँ पे। आजकल पानी बहुत कम हो रखा है, पता नहीं क्यों रखा है। बरसातें भी बहुत ज़्यादा हो रही हैं और तब भी पानी बहुत कम है। बाकी देख सकते हो आप। और उस साइड है डैम, यहाँ से आप जो जाएंगे इधर राइट को, इधर को है डैम।